जैसा कि आजकल बहुत ज़्यादा कोल्ड कफ का सीज़न चल रहा है, हर किसी को जुकाम के सिम्टम्स आ रहे हैं, खांसी हो गई है, गले में दर्द है, तो होम्योपैथी अक्यूट कंडीशन में भी बहुत अच्छा काम करती है। अगर किसी के गले में बहुत ज़्यादा दर्द है, कुछ भी निगलने में परेशानी हो रही है, उसके साथ-साथ नाक से पानी बह रहा है और खांसी की भी थोड़ी-थोड़ी आपको शिकायत है, सर दर्द बहुत ज़्यादा है और ये सब सडन स्टार्ट हुआ है, तो हम मेडिसिन देते हैं बेलाडोना 30, बहुत अच्छा काम करती है, स्पेशली जहाँ पे गले में ज़्यादा दर्द हो। इसकी 2-2 बूंद डायरेक्टली जीभ पे ले सकते हैं दिन में 3 बार। जितना हो सके डॉक्टर से कंसल्ट करके ही अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट करें। अगर आप हमसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो हमारे नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपनी ऑनलाइन कंसल्टेशन बुक करवा सकते हैं।